क्या तुमने कभी सोचा है कि माइक्रोवेव में खाना गर्म कैसे होता है? दरअसल माइक्रोवेव में खाना गर्म होने का कुछ अलग तरीका होता है, जो कि आज मैं तुम्हें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखो, जब तुम खाने को माइक्रोवेव में रखते हो और माइक्रोवेव ऑन करते हो तो माइक्रोवेव में कुछ वेव्स होती हैं जो खाने के अंदर जाकर उनमें मौजूद वाटर मॉलिक्यूल्स को लगभग 2.4 बिलियन बार हिलाती है, यानी कि वाइब्रेट करती है, जिससे वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच हीट जनरेट होता है और तब जाकर तुम्हारा खाना गर्म होता है। तो क्या तुम्हें इसके बारे में पहले से पता था? कमेंट में जरूर बताना एंड फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लो ऐसे इन्फॉर्मेशन और साइंस फैक्ट्स के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।